वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट। तो मैं आपका अपना आसिफ एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ। तो गाइस आज की मेरी इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप अपनी बाइक का ऑयल चेंज कब करें, जब इंजन गर्म हो या फिर जब इंजन ठंडा हो। आपकी बाइक का इंजन ऑयल आपको कब चेंज करना चाहिए, आज पूरी इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को अंत तक देखें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। हाँ दोस्तों, बाइक तो होती है सबके पास, लेकिन नॉलेज नहीं होता हर किसी के पास। और जिस किसी को भी ये चीज़ पहले से पता है, ये इन्फॉर्मेशन पहले से पता थी कि इंजन ऑयल कब चेंज करना चाहिए, तो काफ़ी अच्छी बात है। मुझे भी कमेंट बॉक्स में बताएं कि हमें पता था या फिर हमें नहीं पता था। तो दोस्तों आज का मेन टॉपिक ये है कि हमें इंजन ऑयल कब चेंज करना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि आपको आपकी बाइक का इंजन ऑयल तब चेंज करना चाहिए जब आपकी बाइक का इंजन गर्म हो। हाँ दोस्तों, जब आपकी बाइक का इंजन गर्म हो तभी आपको आपकी बाइक का ऑयल चेंज करना चाहिए। क्योंकि होता ये है कि जब बाइक का इंजन ठंडा होता है, जब बाइक का इंजन ठंडा होता है तब होता ये है कि काफ़ी मात्रा में ऑयल गाढ़ा हो जाता है और इंजन के घर्षण से जो निकलने वाली एमरी के टुकड़े काफ़ी मात्रा में इंजन के अंदर होते हैं। और वो टुकड़े अब इन गाड़ी जैसे ही आपने खड़ी कर दी है, रुक गए हो आप, तो इंजन ठंडा हो जाता है और उसके बाद वो टुकड़े ऊपर तक जम जाते हैं और पूरा ऑयल नीचे की सतह पर इकट्ठा हो जाता है। और आप जब बोल्ट खोल देते हो तो सारा ऑयल बाहर आ जाता है, लेकिन वो जो टुकड़े होते हैं वो ऊपर ही चिपके रहते हैं। और जब बाइक का ऑयल गर्म होता है, जब आपका इंजन गर्म होता है, तब होता ये है कि सारा ऑयल पूरे इंजन में फैल जाता है और जो बारीक बारीक टुकड़े होते हैं वो सारे निकल कर नीचे की तरफ सतह पर आ जाते हैं। क्योंकि जब गर्म होता है तब इंजन जब गर्म होता है तब ऑयल को काफ़ी मात्रा में पतला कर देता है। और तो सारा जो भी एमरी के टुकड़े हैं होते हैं वो नीचे आ जाते हैं। और तब आप अपनी बाइक का नीचे वाला बोल्ट जो जहाँ से ऑयल बाहर आता है वो खोलते हो तो सारी एमरी के टुकड़े के सहित जो भी अंदर गंदगी वगैरह जो भी होता है वो सारा बाहर मटेरियल निकल जाता है। और जब आप नया ऑयल डालते हो तब वो एमरी के टुकड़े उसमें मिक्स नहीं होते हैं। इससे इंजन की लाइफ काफ़ी हद तक बढ़ जाती है और माइलेज भी काफ़ी हद तक ठीक देती है बाइक को। तो मेरा मानना यही है कि जब आप अपना ऑयल चेंज करवाएं तो अपनी बाइक को 30 सेकेंड तक या फिर 1 मिनट तक गाड़ी स्टार्ट करें और उसके बाद ही आप अपनी बाइक का ऑयल चेंज करवाएं। तो दोस्तों आज की मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।